दोस्तों अगर आप लोग रेडमी का मोबाइल यूज करते हैं और रेडमी के मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम आ रहा है तो आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें दोस्तों, क्योंकि मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने रेडमी मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों रेडमी मोबाइल में आपके साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो आप लोग आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। बस आप लोगों को ये वीडियो को पूरा एंड तक देखना है और स्टेप बाय स्टेप अपने मोबाइल में आप लोगों को सेटिंग कर लेना है। दोस्तों आप लोगों के पास कोई भी रेडमी का फ़ोन हो, आप लोग जो है सेम तरीके से साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि ये जो है रेडमी 6 है, मैं रेडमी 6 में ये सेटिंग बता रहा हूँ आप लोगों को। तो चलिए दोस्तों हम लोग बिना टाइम गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, ताकि आप लोगों को हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए दोस्तों हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को अपने रेडमी मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहला काम आप लोगों को करना है दोस्तों, अपने दोनों स्पीकर को साफ़ कर लेना है ब्रश से। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये जो है आगे वाला स्पीकर है और आप लोगों को यहाँ पे एक आप लोगों के मोबाइल में पीछे भी स्पीकर होगा दोस्तों। तो दोनों स्पीकर को अच्छा से ब्रश से साफ़ कर लेना है। पहला काम आप लोगों को ये करना है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आप लोगों के मोबाइल में कभी कभी जो है कचरा बैठ जाता है, आप लोगों के मोबाइल के स्पीकर में गंदगी घुस जाता है। इस कारण से आप लोगों के मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम होने लगता है दोस्तों। तो आप लोगों को सबसे पहले अपने दोनों स्पीकर को साफ़ कर लेना है अच्छा से दोस्तों। उसके बाद आप लोगों को दूसरा सेटिंग करना है दोस्तों, अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है दोस्तों। अपने मोबाइल की सेटिंग में आप लोगों को चले जाना है। अपने मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद आप लोगों को यहाँ नीचे की तरफ आ जाना है। नीचे की तरफ आने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है साउंड एंड वाइब्रेशन। तो आप लोगों को क्लिक कर देना है साउंड एंड वाइब्रेशन में। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे चेक कर लेना है कि यहाँ पे सारा फुल है कि नहीं। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे कॉल का, अलार्म का, म्यूजिक का सारा यहाँ पे फुल है। उसके बाद आप लोगों को ये दोनों सेटिंग को भी इनेबल कर देना है दोस्तों। सेम टू सेम आप लोगों को इसी तरह से दूसरा सेटिंग कर लेना है अपने मोबाइल में दोस्तों। उसके बाद आप लोगों को तीसरा सेटिंग करने के लिए यहाँ से बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे ऊपर की तरफ आ जाना है और क्लिक कर देना है आप लोगों को अबाउट फ़ोन में। अबाउट फ़ोन में आप लोगों को क्लिक कर देना है दोस्तों। अबाउट फ़ोन में क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ सिस्टम अपडेट में क्लिक कर देना है। सिस्टम अपडेट में क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे चेक कर लेना है कि आप लोगों के रेडमी मोबाइल में अपडेट तो कहीं नहीं मांग रहा है। अगर आप लोग अपने रेडमी मोबाइल को अपडेट नहीं करेंगे तो दोस्तों साउंड प्रॉब्लम आ सकता है। इसीलिए आप लोगों को तीसरा सेटिंग करना है, अपने रेडमी मोबाइल को यहाँ अपडेट कर लेना है दोस्तों। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है नो अपडेट्स अवेलेबल। तो आप मेरे मोबाइल में जो है अपडेट नहीं मांग रहा है, आप लोगों के मोबाइल में अपडेट मांगेगा तो आप लोगों को अपडेट कर लेना है अपने रेडमी मोबाइल को दोस्तों। तीसरा सेटिंग आप लोगों को ये कर लेना है दोस्तों। इतना करने के बावजूद अगर आप लोगों के रेडमी मोबाइल का स्पीकर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है दोस्तों, तो आप लोगों को अपने रेडमी मोबाइल का स्पीकर का टेस्टिंग कर लेना है दोस्तों, कि आपके रेडमी मोबाइल का स्पीकर सही है या फिर ख़राब हो चुका है। तो दोस्तों आप लोगों को अपने रेडमी मोबाइल का स्पीकर का टेस्टिंग करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को ये वाला पेज को मिनिमाइज करके हटा देना है। उसके बाद आप लोगों को चले जाना है अपने मोबाइल के डायलर में चले जाना है दोस्तों। अपने मोबाइल के डायलर में जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पे एक कोड डाल लेना है, जो कि कोड है *###64663। फिर से ###* इतना डायल करने के बाद दोस्तों जैसे ही आप लोग ये वाला कोड को डायल करेंगे तो आप लोगों के रेडमी मोबाइल में कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा दोस्तों। कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा खुल करके। तो आप लोगों को स्लाइड करके नीचे की तरफ चले जाना है। नीचे की तरफ जाने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे स्पीकर लिखा हुआ है। तो आप लोगों को यहाँ स्पीकर पे क्लिक कर देना है। स्पीकर में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है कुछ बोलेगा, तो आप लोगों को सेलेक्ट करना है कि ये मेल का वॉइस है या फिर फीमेल का वॉइस है, या फिर आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ मेल का वॉइस है। तो मेल का वॉइस सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे पास लिखा जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को पास पे क्लिक कर देना है दोस्तों। ये जो है सही टिक हो जाएगा। इसका मतलब आप लोगों के रेडमी मोबाइल का स्पीकर सही है दोस्तों। अगर इतना करने के बावजूद अगर आप लोगों के रेडमी मोबाइल का स्पीकर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, आप लोगों के रेडमी मोबाइल का साउंड प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है दोस्तों, तो आप लोगों को अपने नज़दीकी सर्विस सेंटर में जा कर के आप लोगों को अपने रेडमी मोबाइल को दिखा लेना है दोस्तों।